फ्रेंड्स, मम्मी जमीज़ में आपका स्वागत है। कोरोना महामारी की दूसरी लहर में किसी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने पर ही आप घर से बाहर निकलिए, मास्क और सैनिटाइज़र का उपयोग कीजिए, बाहर में सोशल डिस्टेंस बना के रखिए और घर में रहने पर जो है ना अपने समय समय पर हाथ धोते रहिए। साथ ही इस सब महामारी से हमको निपटने के लिए सबसे पहले हमें अपनी इम्यूनिटी को भी मजबूत करना है। इसके लिए हम इससे पहले जो वीडियो हमने दिए हैं, इसमें इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए भी हमने बहुत अच्छा वीडियो आपको दिया है। उसको आप हमारे पहले वाले वीडियो में देख सकते हैं। और बहुत सारी हमने रेमेडीज़ भी आपको दी हैं जिसमें लोगों ने हमें बहुत पसंद किया है और उन्होंने हमको जो है कमेंट करके बोला हुआ है कि आप तुरंत खांसी सर्दी के लिए आप हमको और रेमेडीज़ बताइए। इसलिए आज हम एक और रेमेडी आपको बताने जा रहे हैं। उसमें हमने ये अदरक कद्दूकस करके रख लिया है। इसका हम पहले जूस निकाल लेंगे। ये देखिए, ये हमारा ये जूस निकल गया है। अब हम गैस चालू करेंगे। ये देखिए, आगे वाली उसको वीडियो के लिए ये देखिए गैस चालू कर लिया है। इस पर हमने इसको रख लिया है और उसमें हम ये 1 चम्मच अदरक का रस, इसको 1 चम्मच इसको हम डाल देंगे। ये देखिए, ये 1 चम्मच रस हमने डाल दिया है। अब हम इसमें जो है ये 1 चम्मच इसमें हम शहद डाल देंगे और इसको हल्का सा गरम करेंगे। ये छोटे बच्चों के लिए बहुत फ़ायदा कर। और इसमें ये देखिए, मात्र 1 पिंच हमको काली मिर्च है, काली मिर्च का पाउडर है। इसको हम इसी में डाल देंगे और हल्का गरम होने पर ये देखिए, ये हमारा ये काढ़ा बन के दवाई तैयार हो गई है। अब इसमें हम जो है ना शहद, आप बहुत अच्छी वाली शहद लीजिए। हम रामदेव की शहद मंगाते हैं। आपको जो भी अच्छी वाली शहद मिले आप ले सकते हो। इसको हमारी दादी नानी पहले जब हमको देती थी तो उससे हमको तुरंत खाते ही रात में सो जाते थे, क्योंकि खांसी, गले में दर्द रात में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये देखिए, गैस हमने बंद कर दिया है। इसको खाली गरम करना है थोड़ा सा। और इसमें ये देखिए बन के तैयार हो गया। इसमें हमको इतना मात्र आधा चम्मच ही हमको छोटे बच्चे को देना है और बड़ों के लिए 1 चम्मच तक इसको हम दे सकते हैं। इसको पीते ही गले की खांसी, सर्दी, कफ बाहर हो जाता है। इससे जो है गले का दर्द ठीक हो जाता है और फेफड़ों का दर्द भी बहुत अच्छा हो जाता है। इसको हम देखिए, ये देखिए, ये हमारा ये तैयार हो गया है काढ़ा। और इसको जो है ना हम बच्चों और बड़ों सभी को दे सकते हैं। इससे बहुत आराम होता है। इसको आप पिलाइए और जो है ना आगे भी हम आपको इसी तरह की सलाह देते रहेंगे। अगर आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर देंगे तो हम आगे भी इसी तरह सारे लिंक आपको सबसे पहले ही पहुंचाएंगे हम। और लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा हमारे वीडियो को।